बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल बटन को दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हमारी अगले आने वाली वीडियोस आप फ्री में देख सकें। इसे बनाने के लिए नाज़रीन हमने 200 ग्राम मैदा ले लेना है जो कि तकरीबन 1.5 कप बनता है और उसके अंदर हमने हाफ़ टी स्पून अजवाइन डालनी है और हमने इसके अंदर हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। उसके बाद 3 टेबलस्पून हम इसके अंदर घी ऐड करेंगे। और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इतना मिक्स करना है कि जब हम इनको मुट्ठी में पकड़ें तो ये इस तरह से इकट्ठा हो जाए। नाज़रीन अब ये परफेक्ट है, तो अब हम इसके अंदर हस्बे ज़रूरत पानी शामिल करेंगे। पानी हमने इतना शामिल करना है कि इसकी सख्त डो बन सके। नाज़रीन आप देख सकते हैं कि डो हमारी अल्हम्दुलिल्लाह तैयार है। हम इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट तक सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। 3 चाय का चम्मच घी, 1 टीस्पून लहसुन, 1 मीडियम साइज़ का चॉप प्याज, 1 कप बंद गोभी, 1 टीस्पून ज़ीरा। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एक टीस्पून हल्दी, सब्ज़ मिर्चें, एक टीस्पून कुटी लाल मिर्च, 1 टीस्पून खुश्क धनिया, हस्बे जायका नमक। सोया सॉस 1 टीस्पून, 250 ग्राम मुर्गी का रेशा, चाट मसाला 1 टीस्पून, सब्ज़ धनिया ऐड करेंगे, उसके बाद इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ठंडा हो जाए तब उसके बाद इसके अंदर गरम मसाला 1 टीस्पून ऐड करेंगे और मायोनीज़ 1 टेबलस्पून ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।